हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तनवीर हाशमी और आप देख रहे हैं रेजर टेक चैनल। तो भाई आज की वीडियो भी वैसे जैसे पहले होती है भाई इंटरेस्टिंग। तो आज मैं क्या आपको इसमें कोई ट्रिक दूंगा, कौन सी ट्रिक बताऊंगा आपको कि आज जो है कि आप कैसे रिंगटोन्स अच्छी डाउनलोड कर सकते हो। और वो हो गया वॉलपेपर्स, हो गया रिंगटोन्स, हो गया लाइव वॉलपेपर और वगैरह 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 गेम्स वगैरह। तो इसमें आपको सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करना है और उसके बाद ये क्या चीज़ है भाई। तो प्ले स्टोर जैसे ओपन करेंगे आप यहाँ पे सर्च करेंगे ZEG, यह आ चुका है जिज, यह लिखा हुआ है जिज। और ये फ्रंट पे फर्स्ट ऑफ ऑल ये आ चुका है। तो इसके 100 मिलियन प्लस डाउनलोड हैं और तकरीबन ट्रिक मैं जिनको बता रहा हूँ तो तकरीबन पता ही होगा, तो कुछ होंगे जिनको नहीं पता होगा। और बेस्ट है यार, बहुत ही कमाल है। तो आपने ये डाउनलोड करना है और फर्स्ट इसको ओपन करना है। मेरे पास डाउनलोडेड ऑलरेडी है तो आपने डाउनलोड कर लेना है। तो इसको ओपन करना है भाई, देखना है भाई क्या रोल है इसके अंदर। तो ये ओपन हो रहा है। तो आजकल इसकी अपडेट आई है तो बहुत खूबसूरत बन चुका है। तो यहाँ पे आगे भाई शुरू से ये क्या है, नो कंटिन्यू ऐड, वॉलपेपर्स में चले जाओ। आपको एक से एक आला किस्म के वॉलपेपर मिलेंगे और आउट क्लास देख सकते हैं आप भाई, हिसाब के लिहाज से मिलते हैं आपको। तो उसके अलावा अगर आप कोई और वीडियो वॉलपेपर भी है इसमें, ये लेटेस्ट ऑप्शन है, देख सकते हैं आप। ये रुपीज़ से है, फ्री नहीं है ये। तो बहुत आउट क्लास है, देख सकते हैं आप यार, क्या कमाल है भाई। ये भी लाइव वॉलपेपर है, लाइव तो नहीं हो, वीडियो वॉलपेपर। तो वही वीडियो लाइव एक ही होता है। तो आप रिंगटोन्स में जा सकते हो, अच्छी आपको रिंगटोन्स मिल सकती हैं। तो फर्जी और एक फ़र्स्ट ऑफ ऑल आएगी, मैं चला रहा हूँ, सुनो। ये भी यार बहुत मशहूर हुई है। तो यहाँ इसमें और भी थे, एक ये है, और भी बहुत कमाल यार इसमें रिंगटोन्स हैं। और इसके अलावा आप नोटिफिकेशंस अच्छे लगा सकते हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कोई भी मैं आपको दिखाता हूँ, ये आईफोन का पुराना रिंगटोन, और रिंगटोन कह रहा हूँ सॉरी, नोटिफिकेशन। और गेम्स वगैरह भी इसमें आपको अवेलेबल मिल जाती हैं। छोटी मोटी गेम्स होती हैं, इतनी कोई ख़ास गेम्स नहीं होती इसमें, लेकिन बेसिकली रिंगटोन्स तो भाई आउट क्लास मिलती है। वॉलपेपर भी आपको इसमें आउट क्लास मिलते हैं। तो भाई ये था आपका आज का मज़ा, और मज़ा ही मज़ा था आज कि आपको यही बात बतानी थी कि कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप सीख चुके होंगे उम्मीद है। तो अल्लाह हाफिज़ यार, चलते हूँ। तो जाने से पहले प्लीज़ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल पे कमेंट नहीं किया और कमेंट कर दो, लाइक कर दो यार, लाइक तो मारना बनता ही है। तो लगे यार थोड़ा बहुत यार सब्सक्राइब भी कर दो।